हेलो दोस्तों, देखिए टंकी लगा रहे हैं। देखिए एक टंकी इधर है, एक टंकी देखिए इधर साफ हो रहा है। अब पानी देखिए कैसे गिर रहा है। फिर मिलते हैं लगाते हुए, बनल रहिए। हेलो दोस्तों, देखिए टंकी लग गया है। देखिए टंकी भी भरा रहा है, पानी बहुत धीरे धीरे दे रहा है। अब खाली इसमें देखिए टी मारेंगे, ये वो यहाँ पर जोड़ेंगे, बस कहानी समाप्त। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ऐसे वीडियो लेते रहेंगे। लाइक कमेंट शेयर कीजिए। फिर बाय बाय।